बहुत ज़ोरदार बारिश का मौसम, बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही। बहुत ज़ोरदार बारिश हो रही है। तो ये हमारा घर है छोटा सा, बहुत खतरनाक तरीके से बारिश हो रही है। ये हमारी गाय का घर जो बंदा था, जोरदार बारिश। ये देखिए जोर से गिर रहा है, हमें गीला करने की संभावना है, छाता है वैसे तो।